जैसे तो कब करते हैं, दूध पिलाने से पहले दिन में 2 बार करेंगे, 15 मिनट तक कम से कम। ये ऐसे कब बनाएंगे, ये देखो आपने इसे हाथ में दिखाना है, जी जी। ये ऐसा हाथ बनाएंगे, ऐसे ऐसे करने के निकालने का तरीका ये है कि आप इसको बैक करने के बाद ऐसे करके कपिंग से कहते हैं, कपिंग। इतना सीने नीचे से ऊपर की तरफ, एक तरफ फिर दूसरी तरफ। ये आपने 15 मिनट सुबह शाम करना है खाली पेट। इससे क्या होगा, बच्चे को आराम मिलेगा और बलगम जो है वो सीने से निकल के, या तो बच्चा उसके इसको डाइजेस्ट कर लेगा, निकल लेगा, या फिर खांसी उल्टी भी कर सकता है, या फिर वोमिट भी कर सकता है। ठीक है, ये आप इसको नेबलाइज करने के बाद कर सकते हैं, फीड से पहले या के बाद। नेबलाइज करने से फायदा क्या होगा कि जो उसका बलगम है वो नरम हो जाएगा, रेशा से आराम से निकल सकता है। इसे यहाँ दिखाइए देखो बच्चा, नीचे से ऊपर की तरफ ये करते रहना है। देखो इसको अभी आराम मिल रहा है, ये कितना खामोश से बैठा है बच्चा। कपिंग। और दूसरा ये होता है 2 फिंगर, 2 फिंगर से आपने इसको ये नीचे से ऐसे, इतना जोर से नहीं कि उसको हर्ट